दोस्तों आज हम आपको बताएंगे कि इस वीडियो में कि सैमसंग A51 टाइप सी जैक कैसे बदलते हैं। और जैक बदला है लेकिन फिर भी चार्जिंग नहीं हुई, चार्जिंग शो नहीं कर रहा। अगर शो भी कर देगा तो रिस्टोर नहीं होगा। तो ये है, ये हमने जो है ये जैक हमने इसका चेंज किया। ये इसका जैक ये हमने चेंज कर दिया है, लेकिन फिर भी चार्जिंग नहीं हो रही। फिर हम इसको जो है बना चुके हैं, लेकिन हम आपको बता रहे हैं। ये फिर हमने जो है इसको पैक किया। फिर यहाँ सप्लाई चेक की मीटर से, तो यहाँ से यहाँ आ रही, लेकिन यहाँ नहीं आ रही। जब यहाँ आएगी तभी तो बैटरी के कनेक्टर पे आएगी। तो हमने जो है यहाँ एक जंपर यहाँ से उठाया, एक जंपर यहाँ से उठाने के बाद ये यहाँ रख दिया। ये प्लस है, ये इधर ग्राउंड होता है, इधर भी ग्राउंड होगा, इधर भी ग्राउंड होगा। तो ये वाला जो है ये ग्राउंड है, ये पॉजिटिव है। तो हमने यहाँ से जंपर उठा के यहाँ रख दिया। तो चार्जिंग दोस्तों यहाँ सप्लाई हमने मीटर से चेक की यहाँ, तो चार्जिंग यहाँ पे शो करने, यहाँ तक चार्जिंग शो करने लगी, सप्लाई आने लगी। तो दोस्तों इस तरीके से कोई प्रॉब्लम सैमसंग में हो, सैमसंग A51, तो इस तरह सॉल्व करें। यहीं से सॉल्व हो गई। यहाँ से अगर नहीं सॉल्व होगी तो अंदर ये यहाँ आईसी लगती है, यहाँ पे ये आईसी, ये हम जाली हटा के तो आईसी देखते हैं। यहाँ से यहाँ जंपर मार के तब यहाँ आता, लेकिन यहीं से मारते जंपर में, यहीं से आगे सप्लाई। तो दोस्तों इस तरीके से बनाएं। ये हम जो है हम आपको लगा के दिखा रहे हैं। ये हमने पत्ता लगाया और ये हमने पत्ता लगाया, और ये डिस्प्ले जैक, ये सेंसर जैक। अब हम दोस्तों आपको जो है चार्जिंग लगा के दिखा रहे हैं। ये हमने घुमा लिया इसे, और ये हम जो है लगा के दिखा रहे हैं। ये देखो दोस्तों चार्जिंग शो कर दी। ये दोस्तों इस तरीके से चार्जिंग बनाए A51 की। दोस्तों अब ये रिस्टोर भी करेगी, शो भी करेगा। तो दोस्तों देखो यहाँ से उठा के यहाँ हमने मार दिया जंपर, सही हो गया। तो दोस्तों इस तरीके से बनाए चार्जिंग। तो दोस्तों ऐसी तमाम वीडियो देखने के लिए कमेंट करें और सब्सक्राइब करें। पूछिए प्लीज़ सब्सक्राइब करना और कमेंट कर, प्लीज़ सब्सक्राइब करें और लाइक भी करें। हम ऐसी वीडियो भेजते रहेंगे। थैंक यू।